जिसको चाय का व्यसन होता है ना, उसको देखो 24 घंटा यही घूमता रहेगा। सो के उठ गए, क्या करो, चाय पी लो। चलो भैया बहुत रात हो गई, अब सो जाओ, एक एक चाय हो जाए फिर सोएंगे। सिर में बहुत तेज दर्द हो रहा है, चाय बनवा दो बढ़िया कड़क सी। चलो भैया आज तो मौसम बहुत अच्छा, चाय बना दो जल्दी से। अरे मेहमान घर आए, बोले चाय बना दो। क्या बताएं भाई, पत्नी छोड़ के चली गई। तो तू बात में चाय पिला भाई, गई तो गई, क्या बात। हर स्थिति में उसके पास क्या है, चाय। व्यसनी व्यक्ति बहाने बनाता है चाय पीने के।